मेरा नाम गुलाब और आप सब एकदम बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद मेरा एक ही है कि मैं आपको आज अपना जो मेरे पास चंदन का पेड़ जो मैंने लगा रखा है वो आपको दिखा पाऊँ, और जो मेरे पास और भी काफ़ी सारे पेड़ हैं वो मैं आपको दिखाऊँगा आज। तो चलो बिना देरी करे वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। और अगर बात करी जाए कि मैं कौन से गाँव में रहता हूँ, तो अगर हमारे ज़िले की बात करी जाए तो अपुन बिलोंग करता है रामपुर ज़िले से, और गाँव का नाम है रुस्तमपुर। कृपया मैप पर सर्च ना मारें। और अगर जो भी आपको वीडियो देखनी होती है या देखनी हो आगे की वीडियो मैं किसके ऊपर बनाऊँ, तो कृपया कमेंट बॉक्स में एक बार कमेंट कर देना और हमारे इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। मेरी आपसे बस यही एक इच्छा रहती है और कुछ मुझे आपसे कहना नहीं है। चलो हम बिना टाइम को बर्बाद करते हुए वीडियो को कर लेते हैं एकदम स्टार्ट। तो आपको मैं पहले दिखाने वाला हूँ एकदम चंदन का पेड़ जो कि एकदम मस्त ग्रो कर रहा है हमारे से एक छोटे पॉली बैग में। तो आप ये देख सकते हैं कि ये हमने एक चंदन का पेड़ लगाया था। अब से कम इसको हो गए 20-25 दिन। पहले हमने ये ऑनलाइन मंगाया था फ्लिपकार्ट से, जो कि हमारा 170 से 200 रुपये के बीच में आ गया था ये। उसको बाद मतलब इसको लगाने के बाद ये इस टाइम पर एक भी पत्ते नहीं थे, बट इस टाइम पर ये इस पर बहुत सारे पत्ते आ गए हैं। अभी ये ऊपर को और भी बढ़ेगा। ये ज़्यादा से ज़्यादा इसमें हम 1 से 2 साल तक इस पन्नी में रखने वाले हैं। उसके बाद हम इसको बाहर वाली जगह में या कहीं और शिफ्ट कर देंगे, या फिर एक खेत में इसको हम शिफ्ट कर देंगे। आप इसके पत्ते देख सकते हो, एकदम मस्त पत्ते हैं इसके, क्लियरली एकदम मस्त दिखते हैं पत्ते। और बात करी जाए इसकी वैरायटी की तो ये है रेड सैंडलवुड, जिसको हम लाल चंदन भी कहते हैं। तो आप ये जो देख सकते हैं इसमें ये मिर्च के पेड़ लगा रखे हैं मैंने, और ये जो बड़ा सा पॉली बैग देख रहे हो इसमें तोड़ी के पेड़ लगा रखे हैं जो कि अभी थोड़े हल्के से मुरझा रहे हैं। और इनमें देखोगे तो इनमें मैंने अफ्रीकन लगा रखी है, सॉरी महोगनी, जिसका नाम अपने कहते हैं अफ्रीकन महोगनी लग रखी है, लेकिन वो अभी तक उगी नहीं है। देखते हैं इसको कितना टाइम लगेगा। और ये देखो आप सब में जिसको भी देखोगे आप इसमें सब में अफ्रीकन महोगनी लग रखी है। बट ये उगेगी कब तक ये तो मुझे ही पता नहीं है। जब भी ये उगेगी तो आपको बिल्कुल न्यू अपडेट एकदम मिलेगा। अभी मैं आपको एक बार और दिखाता हूँ, मेरे कुछ और पेड़ भी हैं, मतलब कि कुछ और पॉली बैग हैं जिसमें मैंने अफ्रीकन महोगनी को लगा रखा है। तो ज़रा इन चीज़ को फोकस करो जिन पे कि मैंने अफ्रीकन महोगनी लगा रखी है, लेकिन इनमें से भी अभी एक भी पेड़ नहीं हुआ है। बीज तो मैंने काफ़ी सारे मंगाए थे, लेकिन वो भी अभी नहीं उग पाए हैं। पता नहीं क्या वजह रही होगी। पानी की रही तो पानी तो मैं इसमें रोज़ देता रहता हूँ। ये देख सकते हो आप कितने छोटे छोटे मतलब कि पॉली बैग है अपने पास। ये तो मैंने बोतल काट के बना रखा है और इनका पानी भी इधर ही रख के रखता हूँ मैं। ये देखो कितने बड़े बड़े पॉली बैग बना दिए, और ये जो छोटे छोटे हैं और ये बड़े हैं। बस मेरे को एक ही चीज़ का इंतज़ार है कि इनका प्लांट जल्दी ग्रो हो और उसके बाद मुझे एक और वीडियो बनाने का मौका मिले। तो मैं होप करता हूँ कि आपको ये एक छोटी वीडियो पसंद आई होगी। ये मेरी फर्स्ट वीडियो है, वो भी लॉन्ग, इसलिए मुझे अभी बोलने की थोड़ी सी मतलब प्रैक्टिस नहीं है। कृपया आप थोड़ा सा झेल लेना प्लीज़। मैं आपसे आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो मैं मिलता हूँ जब तक ये प्लांट इसमें निकल आएंगे, उसके बाद ही मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा। ठीक है फिर।